हमने ऑर्डर किया था फ्लिपकार्ट से मोबाइल नार्जो 30A। तो देखते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। देख सकते हैं आप, सील पैक है। इस चाकू से हम सील ब्रेक करते हैं। ऊपर हमको बिल देखने को मिल जाता है, ये 7,999 रुपये का। बिल को रखते हैं साइड में। यह नार्जो 30 है। चलो हम पन्नी को उतारते हैं। यहाँ से को भी सील ब्रेक करते हैं। कुछ हमको डॉक्यूमेंट मिल जाते हैं और ये देखने को मिल जाए सिम इंजेक्टर टूल्स। इसको भी साइड में रखते हैं। ये मोबाइल देखने को मिल जाता है। चार्ज है 18 वोल्ट का, जो फास्ट चार्ज सपोर्ट नहीं करता है। और ये माइक्रो USB टाइप सी। चलो मोबाइल को ओपन करके देखते हैं। नीचे की तरफ आपको टाइप सी, एयरफोन और माइक देखने को मिल जाता है। तो मोबाइल को हम करते हैं सेट। हम इसमें इंडिया चूज़ करेंगे, फिर करेंगे नेक्स्ट, स्किप करेंगे, फिर करेंगे नेक्स्ट, मोर एक्टिव, लेटर नेक्स्ट, वेलकम। बस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें।